दिल से जो चीज मांगी जाए वो मिल जाती है। बारिश हो गई है तेज, अल्लाह ताला से दुआ है। और बेगम साहबा ने उधर से ऊंची सी आवाज आ रही है। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, तो कैसे हैं आप। आज का मेरा व्लॉग होने वाला है मौसम के हवाले से, वेदर के हवाले से। मैं आप लोगों को दिखाऊं, आज बहुत घने बादल आए हुए हैं और हल्की हल्की बारिश स्टार्ट हो चुकी है। बादलों की आवाज़ भी आ रही होगी, आपको सुनाई दे रही होगी। वैसे तो बारिश जो है वो अल्लाह ताला की रहमत होती है। अभी सीज़न चल रहा है, गंदम का भी फसल तैयार हो चुका है। तो अल्लाह ताला से दुआ है कि अपनी रहमत तो नाजिल करें, लेकिन काश्तकारों की जान पे बन आती है जब इस तरह के सीज़न में इस तरह का मौसम हो जाए। स्पेशली सिटीज़ में रहने वाले लोग हैं वो तो इस मौसम को एंजॉय करते हैं, मतलब उनके लिए समोसे पकौड़े खाना, जलेबियाँ खाना, समोसे खाना। लेकिन जो ज़िम्मेदार है वो बेचारा बहुत परेशान हो जाता है कि यार पता नहीं अब हमारी फसल का क्या बनेगा। बारिश हो रही है, ये गंदम कटी हुई है और ये जो है ये गंदम अभी वैसी की वैसी ठहरी है। ईद का इंतज़ार था फार्मर को कि ईद गुजरे और हम कटाई स्टार्ट करें, तो कटाई भी स्टार्ट हो गई है। बस अल्लाह ताला से दुआ है कि अपनी रहमत नाजिल करे, लेकिन माकूल बारिश हो। दुआ है अल्लाह ताला से, दुआ कर सकते हैं। यहाँ का मौसम दिखाऊं, बादल गरज रहे हैं, हल्की हल्की बारिश हो रही है और थोड़ा थोड़ा ये देख सकते हैं आप, मेरे कपड़े भी भीग रहे हैं बारिश में। तो अचानक ही मतलब मौसम चेंज हुआ है। कल रात से आंधी आई थी, फिर अभी जो है वो मौसम चेंज हो गया है। सिटी वाले एंजॉय कर रहे हैं और हम लोग जो हैं मतलब ज़िम्मेदारा मुंसलिक जो भी फार्मर हैं उनके लिए परेशानी का बास है। बस दुआ कर सकते हैं। छुट्टियां थी और ईद की छुट्टियों में एंजॉय भी हो रहा है, मौसम एंजॉय कर रहे हैं। अल्लाह ताला की नेमत है, जिस नेमत से भी नवाजे, जिस रूप में जिस हाल में रखे, इंसान को खुश होना चाहिए। मैं और मेरा ये कज़न साहब हैं खलील अहमद साहब। सही, क्या हाल है तोरा? तबीयत से ठीक है? ए हाथ हिलाओ चा ते आखो लव यू। आई लव यू। हाय ओए ये भी लव यू वाला बंदा है वे व्यूअर्स, ये भी लव यू वाला दोस्त है। हम लोग ऐसे मतलब चल रहे हैं, ठंडी ठंडी हवा एंजॉय कर रहे हैं, हल्की हल्की सी बूंदाबांदी हो रही है। और मैंने सोचा आप लोगों को भी ये सीन भी दिखाऊं और आप लोग भी दुआ करें कि अल्लाह ताला अपनी रहमत से तो ज़रूर नवाजे। लेकिन जो ये सीज़न चल रहा है, क्यों खलील भाई? बिल्कुल जी बिल्कुल। गंदम पकी हुई है, वीट पकी हुई है। घर से आवाज़ आ रही है, बेगम साहबा ने आवाज़ दी है, हेलो आरिफ क्या कर रहे हो, इधर आओ मेरे पास। तो भाईजान ये व्लॉग ये सबसे हमारी ये कमजोरी है, इसीलिए हम जा रहे हैं। आ रहा हूँ, एक मिनट आ रहा हूँ, सब्र कर लो, वीडियो शूट कर रहा हूँ, इधर आ रहा हूँ, आ जाता हूँ। तो व्यूअर्स मैं अभी घर जाने लगा हूँ क्योंकि फिर जो है ना वो मामला ख़राब हो जाएगा। तो जल्दी से अपना चलें भाईजान। ये आप लोग देख सकते हैं वो सामने गेट खुला हुआ है और बेगम साहबा ने उधर से ऊंची सी आवाज, आरिफ मैं आपको नहीं कह रही इधर आओ। दिखा तो सही। दिखे ना, देखो जोड़ता सही। बारिश तेज हो गई है फ्रेंड्स, बारिश तेज हो गई है तो हम जाने लगे हैं घर। आओ सी, आओ जुलू, आज जुलू बेगम साहब आता बुलावा आ गया वालों ना होए, काम खराब थी मुझे हैं। मेरा कजन कह रहा है बेगम साहब ने बुलाया है तो जल्दी से जाएं, ऐसा ना हो कि बिजली फिर गिर जाए। बारिश हो गई है तेज, अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला अपनी रहमत नाजिल करें ज़रूर। माकूल मिकदार में बारिश हो ताकि ज़्यादा से ज़्यादा नुकसान ना हो और ज़िम्मेदारों की बचत हो जाए। फ्रेंड्स अल्हम्दुलिल्लाह धूप निकल चुकी है और बादल छट चुके हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने मेरी, आपकी और सबकी दुआएं कबूल कर ली और बारिश भी हो गई, अल्लाह की रहमत भी हो गई और बचत भी होगी और कोई अभी ख़तरा नहीं है फसल को। और मौसम सही हो चुका है, धूप निकल चुकी है, हवा चल रही है ठंडी ठंडी सी और जो है बारिश रुक चुकी है। थोड़ी बारिश हुई है अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है। गंदम जो है कटाई हुई पड़ी है गंदम की, ये आंधी की वजह से हल्की हल्की ख़राब भी हुई है, मतलब हुई है, ज़्यादा नहीं हुई।
زمین سوکھی ہے اور خطرے سے باہر ہو چکا ہے الحمدللہ. زمیندار جو ہے اب وہ کچھ سکون کی سانس لی ہے زمیندار نے کہ بارش ہوئی تو ہے لیکن تھوڑی ہوئی ہے, زیادہ بارش نہیں ہوئی. اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے, اللہ تعالیٰ نے میری, آپ کی اور سب کی زمینداروں کی دعائیں قبول فرما لی ہیں اور موسم جو ہے وہ اب چینج ہو چکا ہے. دھوپ نکلی ہوئی ہے ہلکی ہلکی سی, بادل ہیں تو صحیح, بادل جو ہے یہ برسنے والے نہیں ہیں, ہلکے ہلکے سے ہیں, وہ بھی آہستہ آہستہ سے اڑے جا رہے ہیں کہیں دور. تہ دل سے جو چیز مانگی جائے وہ مل جاتی ہے. خلوص دل سے مانگی, میں نے دعا مانگی, آپ نے مانگی, سارے زمینداروں نے مانگی کہ یا اللہ ہم پر اپنی رحمت نازل فرما. کہ جو ملے ہیں کہہ رہے تھے کہ یار موسم بڑا خراب ہے آج, تو بڑا مطلب ہمارے تو جان پہ بنی ہوئی ہے, گندم جو ہے وہ ہم مطلب کاٹنے والے ہیں. یہ دیکھیں, یہ اس گندم کی سائڈیں جو ہیں وہ کاٹی ہوئی ہیں اور یہ اس کو ریپر لگ جانی ہے. کہنے کا مقصد یہ ہے آپ اللہ تعالیٰ سے تہ دل سے کوئی چیز مانگیں, خلوص سے دل سے کچھ مانگیں, اللہ تعالیٰ ضرور نوازتا ہے. الحمدللہ الحمدللہ میری دعا قبول ہو گئی ہے اور جو ہے میرے زمینداروں کی بھی دعا قبول ہو گئی ہے. وہ بھی یہی دعا مانگ رہے تھے کہ یا اللہ پاک اپنی رحمت سے نوازنا اور ہمیں مشکل میں مت ڈالنا. آپ لوگوں کا پیار چاہیے مجھے. تھینک یو سو مچ.